ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ତ ପୁରା ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇ ସାରିଥିଲି, ଆଉ ମିଡ଼ିଆ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବିନି କି ମୋର କିଛି କହିବାର ନାହିଁ, ଯେହେତୁ ମୁଁ ଅଲରେଡ଼ି ଗୋଟେ ଜବ୍ରେ ଅଛି, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଜବ୍ରେ ଅଛି। କିନ୍ତୁ ସେଦିନ ବି ମୁଁ ଯେତେ ଆଜି ମୋ ନାଁରେ କେସ୍ ହେଇଛି, କୋର୍ଟରେ କେସ୍ ହେଇଛି, ମୁଁ ଶୁଣିଲି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ FIR କପି ମୁଁ ପାଇନି। କେତେ ଦୂର ଠିକ୍ ଭୁଲ୍ ବି ମୁଁ ଜାଣିନି, ଯେହେତୁ ମୋ ପାଖକୁ କିଛି କପି ଆସିନି। ଆଉ ସେଥିରେ ବୋଧେ ଆଲିଗେସନ୍ ଲଗାଯାଇଛି ବ୍ଲାକମେଲର କହିଥିବାର, ଆଉ ଥ୍ରେଟେଣ୍ଡ ଦେଇଥିବାର, ହତ୍ୟା ଧମକ ଦେଇଥିବାର, ଆଉ ସାଇକୋ ବୋଲି ସମ୍ବୋଧନ କରିଥିବାର କେସ୍ ଲାଗିଛି। ବିସ୍ମିତ ଦାସ ଆଉ ମୋ ଉପରେ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ କେସ୍ ଲାଗିଛି। ଏଇଟା ତ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ମିଥ୍ୟା ଆଲିଗେସନ୍, କାହିଁକି ନା ମୁଁ ଯେତିକି ଜାଣିଛି, ଯେତିକି ମୁଁ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ଗୋଟେ ରେକର୍ଡିଂ ଭାଇରାଲ୍ ହେଉଛି ଶୁଣିସାରିଲିଣି, ବିସ୍ମିତ ଦାସ ଭଦ୍ରାମିର ସହିତ ନମସ୍କାର ବି କରିଛନ୍ତି, ଆଉ ଆଚ୍ଛା ସଂଗଠନର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହିସାବରେ ସେ କଥା ହେଇଛନ୍ତି, ପରମିସନ୍ ମାଗିକି କଥା ହେଇଛନ୍ତି। ତାପରେ ରହିଲା ମୋ ଉପରେ ଯେଉଁ ଆଲିଗେସନ୍ ଉଠିଛି, ସେଦିନ ମୁଁ ଗଣମାଧ୍ୟମକୁ ଆସିକି ମୋ ବାଇଟ୍ ରଖିବା ପାଇଁକି ମୁଁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲି, କାରଣ ମୁଁ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚୁପ୍ ଥିଲି, ଯେ ସେ ବହୁତ ମନ ଇଚ୍ଛା ଯାହା ଇଚ୍ଛା କହି ଯାଉଥିଲେ, ମୁଁ ଶୁଣୁଥିଲି ଟିଭି ସାମ୍ନାରେ, ତାଙ୍କର ଦେଖୁଥିଲି, ବାଇଟ୍ ସବୁ ଦେଖୁଥିଲି। ଏତେ ମିଛ କଥା କହୁଥିଲେ, ଏତେ ଫଲ୍ସ କଥା କହୁଥିଲେ, ଯେତେବେଳେ ସେ ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ଉପରକୁ ଆଙ୍ଗୁଠି ଉଠାଇଲେ କି ମୁଁ ବ୍ରେକଅପ୍ର ରିଜନ୍ ଜାଣିନି, ହଠାତ୍ ମୋତେ ସେ ଆଭଏଡ଼୍ କଲେ, ଆଉ ହଠାତ୍ ବିଦ୍ୟାଶ୍ରୀ କୁଆଡ଼ୁ ଆସିଗଲା, ତାକୁ କେଉଁଠି ସେ ମ୍ୟାରେଜ୍ କଲେ, ତା ମାନେ ସେ ଏଇଠି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ମୋ ସ୍ୱାମୀକି ଗୋଟେ ଚିଟର ଆଖ୍ୟା ଦେଇଥିଲେ କି ତାଙ୍କୁ ମୋ ସ୍ୱାମୀ ଚିଟିଂ କରିକି ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ବାହାହେଲେ, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଏଇ ଆଖ୍ୟାଟା ଉଠିଲା ବୋଲି ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ନାଁରେ ମୁଁ ମୁହଁ ଖୋଲିବା ପାଇଁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲି। ଆଉ ସେଥିରେ ବି ମୁଁ ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଥିଲି, ଆମେ ଏଇଠି କାହାକୁ ହତ୍ୟାକାରୀ ବୋଲି କହୁନୁ କି ଡାଇରେକ୍ଟ ଅଭିଯୁକ୍ତ ବୋଲି ବି କହୁନୁ, ଏଇଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଡିସାଇଡ଼୍ କରିବାର ଅଧିକାର ତଦନ୍ତ ବିଭାଗର ଅଛି, ନ୍ୟାୟାଳୟର ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଆମର ଯେହେତୁ ତା ଉପରେ ସନ୍ଦେହ ଅଛି, ସେଦିନ ବି ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଥିଲି, ଆଜି ବି ସ୍ପଷ୍ଟ କରୁଛି, ଯେଉଁ ଝିଅ ନିର୍ବନ୍ଧ ପରେ ଚୁପ୍ ହେଇକି ବସିଲାନି, ସବୁବେଳେ ଧମକ ଦେଉଥିଲା, ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ଧମକ ଦେଉଥିଲା, ମୋତେ ବି କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ମେସେଜ୍ରେ ଧମକ ଦେଉଥିଲା, ଇଭିନ୍ ବାହାଘର ସବୁଯାକ ଧମକ, ତ ମୁଁ ଏବେ ସେଦିନ କିଛିଟା କହିଥିଲି, ଏବେ ଆଉ ସେ ଉପରେ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁନି, ସବୁର ତଥ୍ୟ ପ୍ରମାଣ, କାରଣ ମୁଁ ଗୋଟେ ଗଣମାଧ୍ୟମ ସାମ୍ନାରେ ଓପନ୍ଲି କହୁଛି, ଏମିତି ନୁହଁ ଯେ ମୋ ପାଖରେ ପ୍ରମାଣ ନଥିବ, ମୁଁ କେବେ କହିବାକୁ ସାହସ ବି କରିବିନି। ଯାହା ବି ପ୍ରମାଣ ଅଛି, ଯାହା ବି ଅଛି, ଆମେ ତଦନ୍ତ ବିଭାଗକୁ ଦେଇଛୁ, କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଧମକ ବି ବାହାଘର ଗୋଟେ ଦିନ ଆଗରୁ ବି ଯିଏ ଧମକ ଦେଇଛି, ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ 9 ତାରିଖ ବାହାଘର, ତାହେଲେ ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଠିକ୍ ଜାଗାରେ ଠିକ୍ ଲୋକ ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଯିବେ, ଆଉ କଲ୍ ରେକର୍ଡ଼ ମୁଁ ବି ତାଙ୍କ କାଉଣ୍ଟର୍ରେ ଲେଖିଛି, ୟୁ ଆର୍ ୱେଲକମ୍, କ'ଣ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟର ଲଗେଇବେ କହୁଥିଲେ ପରା, ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟର ମୁଁ ରେଡ଼ି କରିକି ରଖିଥିବି। ଯିଏ ଧମକ ଦେଇଥିଲେ ବାହାଘର ଗୋଟେ ଦିନ ଆଗରୁ, ଯିଏ ସବୁବେଳେ ମାନେ ରିଭେଞ୍ଜ ନେବା ଆଟିଟ୍ୟୁଡ଼୍ରେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଉଥିଲେ, ମାନେ ଧମକ ଦେଉଥିଲେ, ବାହାଘର ମୋର 19 ଦିନ, ସେଇ 19 ଦିନରେ ସେ ଚୁପ୍ ହେଇକି ବସିଥିବେ ବୋଲି ମୁଁ କେମିତି ମାନିନେବି? ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ହେଇକି, ଆପଣମାନେ ଯେତିକି ବି ସ୍ତ୍ରୀମାନେ ଅଛନ୍ତି, ଭାବନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୱାମୀକି ଯଦି କିଏ ଧମକ ଦେଉଛି, ଯଦି କାଲି ସକାଳେ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୱାମୀଙ୍କର କିଛି ହେଇଯାଏ, ଆପଣ କ'ଣ ପାଇଁ ଆଲିଗେସନ୍ ଲଗେଇବେନି କି ତାଙ୍କ ନାଁ? ମୁଁ ଖାଲି ଗୋଟେ ଏଠି ସ୍ତ୍ରୀର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କରୁଛି, ଦୁନିଆ ଆଖିରେ ମୁଁ ଦୋଷୀ ହେଇଥାଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତ ଦୋଷୀ କିଏ ସେଇଟା ଖୋଜିବା ଦାୟିତ୍ୱ ହେଉଛି ତଦନ୍ତ ବିଭାଗର, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ବି ଖୋଜୁଛି ମୋ ସ୍ୱାମୀର ହତ୍ୟାକାରୀ କିଏ, ଯଦି ଏଇଟା ଆତ୍ମହତ୍ୟା କି ହତ୍ୟା, ତା ପାଇଁକି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଦାୟୀ କିଏ, ସେଇଟା ମୁଁ ବି ଖୋଜୁଛି। ଯେହେତୁ ଆଜି ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କର ଜୀବନ ଯାଇଛି, ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ବାପା ମାଆ ତାଙ୍କ ପୁଅକୁ ହରେଇଛନ୍ତି, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଆମର ଅଧିକାର ଅଛି, ଆମେ ଯାହାକୁ ବି ସନ୍ଦେହ କରୁଛୁ, କେଉଁ ବେସିସ୍ରେ ସନ୍ଦେହ କରୁଛୁ, କ'ଣ ତଥ୍ୟ ପ୍ରମାଣ ଆମ ପାଖରେ ରହିଛି, ତାକୁ ସ୍ଥାପନା କରିବାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଧିକାର ଆମର ଅଛି। ଆଉ ଏଇ ଜିନିଷକୁ ନେଇକି କିଏ କୋର୍ଟ ଯିବ କି କିଏ କେସ୍ କରିବ, ଆଉ ସେମାନେ ଫଲ୍ସ ଆଲିଗେସନ୍ ସେ ଯେଉଁ ଲେଖିଛନ୍ତି, ହତ୍ୟା ଧମକ କେସ୍ରେ ଅଛି କି ହତ୍ୟା ଧମକ ମୁଁ ଦେଇଛି, ମୁଁ ଏଇଠି ରହୁଛି ଆଜ୍ଞା ମୋ ଶାଶୁ ଶ୍ୱଶୁରଙ୍କ ପାଖରେ, ମୋ ପାଖରେ ଫୋନ୍ ନାହିଁ, ମୋବାଇଲ୍ ନାହିଁ, କିଛି ବି ନାହିଁ, ସବୁ କିଛି ସିଜ୍ ହେଇଛି। ତାପରେ ସେ ଯେଉଁ ହତ୍ୟା ଧମକ କଥା ଲଗେଇଛନ୍ତି, ବ୍ଲାକମେଲର ମୁଁ ତାଙ୍କୁ କହିଛି, କାହିଁକି ନ କହିବି? ଯଦି ସେ ସତରେ ବ୍ଲାକମେଲିଂ କରିଛନ୍ତି, ଯଦି ମୋ ପାଖରେ ପ୍ରମାଣ ଅଛି, ମୁଁ ପ୍ରମାଣ ଆଧାରରେ ଯଦି ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କି କିଏ ବ୍ଲାକମେଲିଂ କରିଛି, ମୋର କହିବାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଅଧିକାର ଅଛି। ଆଉ ଯେଉଁ ସିଏ ସାଇକୋଲେଡ଼ି କଥା କହିଛନ୍ତି, ଆପଣ ମୋର ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ସବୁଯାକ ବାଇଟ୍ସ ଦେଖି ଦିଅନ୍ତୁ, ମୁଁ କେଉଁଠି ବି ତାଙ୍କୁ ସାଇକୋଲେଡ଼ି ବୋଲି କହିନି, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ସେ ମୋ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ଚରିତ୍ର ଉପରକୁ ଆଙ୍ଗୁଠି ଉଠାଇଲେ, କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ରେକଅପ୍ ହେଇଛି, ତା'ର ରିଜନ୍ ଆସିଲା, ତା'ର ସାଇକାଟ୍ରିକ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ସେ ଯେଉଁ ହାତ କାଟିଦେବେ, ଗୋଡ଼ କାଟିଦେବେ, ଯେଉଁ ଧମକ ଦେଉଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆଦିତ୍ୟ ତାଙ୍କ ବାପା ମାଆ ମୁଁ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କ ଆଗରେ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି, ସେଇ ବିଷୟରେ ମୁଁ କହିଛି। ତା'ମାନେ ଏଠି ଆଦିତ୍ୟଙ୍କ ବାପା ମିଛ କହୁଛନ୍ତି, ଆଦିତ୍ୟଙ୍କ ମାଆ ମିଛ କହୁଛନ୍ତି, ହଁ ମୁଁ ତ ଅପରାଧୀ, ଆପଣମାନେ ଭାବିବାଟା ସ୍ୱାଭାବିକ କି ମୁଁ ମିଛ କହୁଛି, ଏଠି ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଛ କହୁଛୁ। ତା'ପରେ ଡେ ୱାନ୍ରୁ ମୋତେ ଏଠି ହତ୍ୟାକାରୀ ସଜେଇ ଦିଆଗଲା, ମାନେ ବିନା ପ୍ରମାଣ ବିନା ତଥ୍ୟ ଆଧାରରେ ହତ୍ୟାକାରୀ ସଜେଇ ଦିଆଗଲା। ପୁରା ଓଡ଼ିଶା ଲୋକ ମାନିନେଲେ କି ତା ସ୍ତ୍ରୀ ମାରିଛି, ତା ସ୍ତ୍ରୀ ହେଉଛି ହତ୍ୟାକାରୀ। ପପୁ, ବିକାଶ, ମୁଁ ଏଇସବୁ ଘଣ୍ଟା ଚକଟା ଭିତରେ ଆମର ବି ସମସ୍ତଙ୍କର ସନ୍ଦେହ ରହୁଥିଲା, କେଉଁଠି ଗୋଟେ ପ୍ରକୃତ ହତ୍ୟାକାରୀ ଲୁଚି ଯାଉନି ତ?
एडी कहा को गोटे बंचाया को चेष्टा करा जाऊनि त समाजसेवी माने जो भले विद्याश्री प्रथम दिन रु जो भले हत्याकारी सजाउथले एडी कहा घोडा जाऊनि त किंतु जतबेले गोटे चतुर्थ व्यक्ति रो ना आसुची एठे समस्त बेसी उठि गलेनि पूरा आउरी बेसी उठि जाउचोनि काहेकि ना एडी हत्याकारी रो कोठी ना कोठी आमे पाखा पाखी हेई जाइचु सेई आधार रे काहेकि ना देखंतु प्रथम डे रु सुभाषिस सडंगी पूरा नाम नौचे सुभाषिस सडंगी राकेश जेना जो भाया भिड बनई विद्याश्री को लेकिन मत प्रथम दिन संदेह था कि मत फसैपाई कहीं चेष्टा कर सी तो कहते समाजसेवी बोली मुझेपरि मुझे केस भी दे थाना ये तो समस्ते जाणी भी मो चरित्र को लेकिन आउ बहुत खराब अश्लील भाषा प्रयोग करके वीडियो बनई मो चरित्र को लेकिन बिना तथ्य बिना आज जाके गोटे प्रमाण भी से गणमाध्यम देखे पारे समस्ते कहले विद्याश्री आगु बाहर मो स्वामी की आज जाए आसिक ठिया हो पारे मो जहाँ मो सांग सहित फटो छाड़ी मो भाई सहित फटो छाड़ी से भी मो ना को बदनाम कर दिगला आउ सबुरी मूल में तदंत मानने तदंत प्रक्रिया को डाइवर्ट करागला सबुदिन गणमाध्यम गोटे गोटे मिछ न्यूज आसला विद्याश्री जो गणमाध्यम मान जो फुटेज नहीं तार मिस यूटिलाइज करते गणमाध्यम सामने मत बेजित कर दिगला विद्याश्री बाप घर को चली गले विद्याश्री गहना नहीं गले आदित्य बाहर लुचा चोरार होती घर लोक संप्रति एक्सपोज ओडिशा हूँ सबुरी आगे मिछ न्यूज काढ़िया एक्सपोज ओडिशा हूँ प्रथम आहुरी भी बहुत गणमाध्यम कि अच्छा पर्टिकुलर ना भी मोर मन पड़ूनी डेली खोलें लोकाल चैनल के छाड़ आउ पर्टिकुलर जो जो फेक न्यूज थिला सही बाबद में मुझे कहूँ लुंगी विद्याश्री भाई विद्याश्री राति तीन टे भाई को कॉल करते आउ विद्याश्री बाप घर को पलैले स्वामी एकादश जोगदे जबर जोर जबरदस्ती आदित्य बाहाघर करपड़े दूर जगार कर लुचे कर लोक कहीं संप्रति नसबू जी मिछ से आसला सबूक इंटेनसनाली विद्याश्री की फसैपाई सब जाल बुणी दिगला आउ यही सबुर पचर हाथ हूँ डायरेक्टली हूँ इनडायरेक्टली हूँ सुभाषी षडंगी कारण सब बैट्रे भी कहते कि विद्याश्री गहना नहीं कि पड़े विद्याश्री कहीं यहीटा कले बहुत मिछ न्यूज आसला से ही जगह जो विस्मित दास जड़े समाजसेवी सी जो ओह्ल समस्ते ये देखुं पप्पू विकास भी सत कौन जानते आउ पीपुल फर सेवार बहुत पिला जानते सत कौन कि दिने का मुह खोलें जदि विस्मित दास आसिले आह खोलें आ सत कौन से लोकलोचन को आने को चेष्टा कले बहुत समाजसेवी आम घर को आत विस्मित दास भी आसिकीम को लेकिन पहुँचिक सत कौन जाना चेषा कले आ सत कौन बाहर को प्रकाश करने को चेषा कले आई समस्त मुह बंद हो गल आज सी भी होगले दोषी सत को आनी सी जदि किसी तथ्य प्रमाण जोगाड़ करम घर को भी फोन करते क्राइम ब्रांच रो नंबर नापी कि मुँह भी तदंत विभाग को साय कर चाहूँगी नहीं पर्टिकुलर व्यक्ति विशेष सपक्ष आपनको नारे वर्तमान सुधा मामला रुजु होय खरा थाना रे मामला रुजु हो आपनको साइड रु वर्तमान सुधा आदित्य को मृत्यु को नै कोन कहबा चाहन आपन पूरा नैरेट करि पक्ष आज्ञा हां आपन पक्ष आज्ञा देखंतु जदि सत को सामना करि के जेल जिबा पई पडुची ताहले जिबा पई हमें प्रस्तुत छु आ पुरी जो फॉल्स एलिगेशन लागि जे सी भी तो प्रमाण करिवे ना एटा केते दूर से सत कहिछंती केते दूर मिछ कहिछंती ए केस रो सत्य सत्य केते सेटा सी भी तो प्रूफ करिवे सी भी प्रूफ करंदु आ आमे भी को आधार रे कहिछु आमे भी प्रूफ करिवु कारण आमे एडी बिना तथ्य आधार आमे एडी कहो किछि कहिनु तो जदि एडी सतरे मुह खोलिबा पई कि जेल जिबा एमितरे तो मु दुनिया आगे दोषी दुनिया आगे अपराधी किंतु को पुलिस आ जाय मते अरेस्ट करनी मु दोषी मु अपराधी अरेस्ट करनी आउ आमे क्राइम ब्रांच को तथ्य देचु प्रमाण देचु किंतु चिनु महापात्र कहले कि मो पाखरे भी कोई क्राइम ब्रांच पहुँचनी कि कोई जीआरपी पुलिस पहुँचनी किंतु आमे जेहेतु गोटे लेडीज रो ना बदनाम न हो गणमाध्यम सामना रे इज्जत कारण मु भी गोटे लेडीज से कि मु नाटा को गणमाध्यम सामना को आनी नथिली आपण जानतु जीआरपी स्टेटमेंट बुक रे देखंतु मु संपूर्ण रूपे स्टेटमेंट डे 1 रु मु देची ता परवर्ती समय रे मोर संदेह आहुरी आम घर परिवार को संदेह आहुरी बढ़ी जाइए आई सब जब आलिगेसन लगे कि आम ना जो फल्स केस दि जाऊँगी कभर कर विद्याश्री सब तदंत विभाग को पैसा देखते क्राइम ब्रांच को किनी पॉलीग्राफी टेस्ट कर खसी जावाक चाहते यही सब जो स्टेटमेंटा दिहला तेल देखते मुझे क्या किणीची जे प्रथम दिन रू तथ्य दे प्रमाण देखे तदंत विभाग पहुँची पार नहीं अदृश्य शक्ति बहुत कम कर
मते सुभाषिष षडंगी मुझे डायरेक्ट ना नौ सुभाषिष षडंगी राकेश जेना आधे आहुरी बहुत लोग सामिल अच्छा पीपुल फर सेवार पिला मैंने भी सामिल अच्छा कहीं उद्देश्य जे हत्या कर आत्महत्या प्रवर्ती जहाँ भी होता है उद्देश्य से निश्चिंत भाव जानते दोषी किए कहीं गोटे मुझे जहाँ देखुची बैट आधार मो बैट आधार मत काउंटर कराई मुझे बैट को जाए चिन्मय महापात्र कहते कि मोबाइल को बर्तमान से बिकी सबकि फर्माट करदे प्रथम आदित्य मृत्यु दिन ठू आदित्य फोन नि जाए घर कि मत कहला कि फोन टा फ्रिज भितर अच्छी आदित्य फोन को फर्माट कर दि जाए तो सबुरी मूल फोन रही रहस्य अच्छी रहस्य खोलतु समस्त की तदंत घेर को आणतु किए चिन्मय महापात्र सहित विकास कौन कंटाक्ट के कल हो पीपुल फर सेवा पिला चिन्मय की मु कहिबी सीए कौन धमकई कौन करी भल से जानी मु भी जानी तो जेते बले सत सामना को आसीबो सत केबे लुची रहे ना बहुत जल्दी सामना को आसीबो आउ जदि तमे देखो जदि तमे भूल करिन तमरो डरियार किछि नै जदि तमे शामिल न तमरो डरियार किछि नै काली सकाळे मो ऊपर भी बहुत एलिगेशन उठिथिला किन मु भी मेंटल मानसिक भारसाम्य हरै बसि कि जाई थाना रे आत्महत्या पई केस भी देथिलि किंतु मु जदि मरी जिबी दुनिया आखिर दोषी हे जिबी सब दिन पई ये मारी थिला बोली आज मरी गला सेथि पई मु लड़ो छी सेम तमे भी लड़ो तमे भी लड़ो सत कोन सत एथरे समस्त संप्रति अच्छी जहाँ लगुच बिना उद्देश्य हुए ना हत्या गोटे चिन्मय महापात्र उद्देश्य कही पारि जेहेतु से आदित्य को पारे ना आदित्य भाई गोटे भल पर्सनालीटी आउ गोटे पपुलर पिला को नपाई पार जे पाइला तो भाग्यर कथा खुशीर कथा सीए मारी पार कि जी नपाई पारा ब्रेकअप कारण जानी सी चुप हो बस आदित्य फोन रेकर्ड आदित्य चरित्र जो मैंने आंगुठी उठाऊँ से कही रखुचे बड़े चिटर नुहत कि फ्लट नुहत जिते बड़े आदित्य सहित आपह बंधन में बांधा निष्पत्ति ना पूर्व पास्ट विषय पास्ट हो म्यूचुअल भितर थिला सब जिनसो सब सब जिन म्यूचुअल थिला देख सेटा तो छाड़ दो सब जिन म्यूचुअल थिला नहीं नहीं सब प्रश्न उत्तर सब प्रश्न रो उत्तर भी मुझे रखिया पाई की बाध्य हुए चिन्मय जत पदा को आज दुई तरफा प्रेम टा देखा से दुई तरफा प्रेम टा किसी दिन पाई की आपड़ भी निजे देखते जी फटो भाईराल सब आश्रम हि भाईराल माने से किछीटा गोटे मास रो भल पाइबा हो कि दि मास रो भल पाइबा हो तांको एक्टिविटी पई कि जते बळे से दुरै जीवा को चेष्टा कले तापर ये संपूर्ण रिवेंज एटीट्यूड उपर आसी छै मैडम जते बळे आदित्य जाइतले बालेश्वर मु सेते बळे तांको संस्पर्श रे नथिले नथिले आज्ञा आपण सेते बळे ए कथा जो कहछन सेते बळे संस्पर्श नथिले ना नथिले जे से कथा कहछन तांकर ब्रेकअप रो बहुत परे मु आसी छै जते बळे आदित्य बालेश्वर जाइतले आज्ञा तां घर को जिया पई जिद कले आज्ञा तां घर को चिन्मय तां घर को नेलेन ना अधा रास्ते काकुड़ी खाई घर को फेरिले घर को फेरला परे विवाह करबे मना कले मना कला परे टिकटॉक रे वीडियो करी छाड़िले तो एथरु स्पष्ट हो जे नै आदित्य कर भी गोटे साइड रु भल पाया थिला बोली बोथ साइड रु भल पाया थिला बोली सेई तो होची कथा तांकर ब्रेक सेईटा आपण बहुत पूर्वर कथा कहउछन्ती ता परे भी आउ आदित्य बाहा हबा पई से जो कहउछन्ती आदित्य बाहा हबा पई कहउथिले एडा संपूर्ण रूपे मिच्छ बोली मो पाखरे भी प्रमाण अछि आदित्य निजे भी कही तार बयस है से छोट पिला जिद धरू आउपर नहीं कि गोटे भिड भी बनई चाहिए मुझे भिड भी आपको देपरि से सब फिलिंगस को भिड मध्यम कहते चिन्मयी कौ भाया माँ सहित बाहाघर पर जिद करुले कि आदित्य जेहेतु सी वेल सेटल नुहत जब करना माँ निजे कही कि मो झी को किए कहीं बाहा हम संपत्ति खायाप बाहा हम यही जिनस आदित्य फोन में रेकर्डिंग भी अच्छी जिनस को लेकिन सी भिड भी बनई सब जिन सब कहना मुझे क्या चरित्र कि क्या चरित्र संहार करने ठिया है जी सत जी मोर आलिगेसन उठी मुझे कहूँ जदि जन क्राइम गणमा शुणु पूरा भारत में चिन्मय को साइको लेडी किए बन मैडम
जोदि पय से डिप्रेशन को पळेले थाना रे वर्तमान से दरस्थ होइचंती सेटा प्रमाण होबो किए बनैछि काहे कि बनैछि सत्तरे से साइको बोली कि सामना को आसीचंती ना बिना साइको रे से आसीचंती सत्तरे साइको होइथांती तांकर ताको हम साइको मैडम कहि परिवार आमे कहि परिया कि तदंत विभाग कहिबो कि आमे को आधार को मो स्वामी जदि मते कहिछि मो स्वामी जदि मते कहिछंती कि तार साइको प्रॉब्लम पाई कि तार एई भले एक्टिविटी पाई कि मु ताको छाडुछि मु एटा कोन माध्यम रे प्रकाश करिया मोर भूल जदि मो स्वामी आज जाइछंती ब्रेकअप रो कारण हिसाब रे मते जदि तार जहाँ भी तांकर प्रॉब्लम अछि तो सही जिनस पाई कि से मेडिसिन खांती ट्रीटमेंट होंती मो स्वामी के से मेसेज भी करिछंती व्हाट्सएप रे से मेसेज भी मो पाखरे अछि स्वामी तांकु मेडिकल ट्रीटमेंट पाई साइकोलॉजिस्ट पाकु नैथिले स्वामी के मेसेज कर थैंक यू वेरी मच मत पुण् मेडिसिन एडिक्टेड करके हस्पिटालाइज कर तो मुझ तार प्रतिक्रिया कि जहाँ भी पचारी से जहाँ भी कहले मुझे उत्तर दूसरे सी तो खाली सैको नु सैको नुह केवल मुझे कहली गोटे नारी विषय कहबी गणमाध्यम सामने आज जदि भी ये टपिक गणमाध्यम सामना को आसी जदि भी सी सामना को आसी कौटि ना कौटे तदंत विभाग निष्क्रियता कि मो शाशु शशुर स्टेटमेंट देते मुझे भी घरे नी मुझे बाबद किसी जाणी नी से स्टेटमेंट देते मुझे चिन्मय की देखिली डायरेक्ट टीवी आगे किसी कौन आम स्वामी एगेन्स्ट में कौन केवल मो स्वामी मुह खोल बाध्य है ना आज भी आसी न था केवल गोटे कथा कहि जदि जड़े कौन अपराध में लिप्त ना प्रत्यक्षर हो बा परोक्षर हो दुनिया कौन से कानून नहीं ताको धरी पारिबो से जीआरपी हो से सीबीआई हो चिन्मय को पाई समान जिंस आपण माने कले से पे आपण को नारे बिस्मित नारे से थाना रे दरस्त ले दियो तू कहली ना जदि जणे कोनोसी प्रकार अपराध रे लिप्त नाही प्रत्यक्ष भाबे हो कि परोक्ष भाबे हो से जीआरपी होंतु क्राइम ब्रांच होंतु कि सीबीआई होंतु ताको केही बे धरिबेनी आपण गोटा कथा क्लियर करिवे कि जे आपण को तरफ रु आपण तांको साइको कहि नाती किबा तांको ब्लैकमेल करना थ्रेटेन करना पूरा क्लियर करुचे मु कोनसी प्रकार थ्रेटन तांकु देइनी किंतु ब्लैकमेलर एथि पई कहि छी ब्लैकमेलर कहि छी मु मानु छी ब्लैकमेलर एथि पई कहि छी जेहेतु से सत्तरे ब्लैकमेलिंग करि छथि आ तार प्रमाण भी मो पाखरे अछि प्रमाण आधार रे मु कहि छी तांकु ब्लैकमेलर कहि छी किंतु साइकोलॉजी बोली मु केबे कहिनी किंतु मो मैडम आपण आउ का सर बिस्मित आपण घर को आस्थले किंतु फोरेंसिक जो रिपोर्ट कहउछि जे सेटा सुइसाइडल लेटर एवं सेटा सुइसाइड करछन सेटा तदंत विभाग कहले मु कोन कहले आपण जाने भलो से सुनी नांदे मु केबे मर्डर बोली कहिनी मु कहली जदी एटा मर्डर आ जदी एटा सुइसाइड ता प सुइसाइड हेथले ता पछर रीजन कोन आ मर्डर हेथले ता पछर की आउछ धन्यवाद।